हेलो फ्रेंड्स, वीनू किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है काढ़ा या गुड़ की चाय। दोस्तों, जाती सर्दी है तो इसमें जुकाम खांसी ज़्यादा होती है, बच्चे हों या बड़े। ये चाय बहुत ही अच्छी होती है। ये घरेलू नुस्खा है। मेरे भी जुकाम लगी हुई है, इसलिए मैं आज काढ़ा बना रही हूँ। सोचा आपके साथ ही शेयर कर लूँ। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा है। इसमें हमें कोई नई चीज़ भी नहीं चाहिए, सब हमारे किचन में अवेलेबल होती है और ये कोई साइड इफेक्ट भी नहीं करती। आप चाहो तो सर्दियों में इसे सुबह सुबह डेली भी ले सकते हो, बड़े बूढ़े, जिससे क्या है हमारे जुकाम लगेगी ही नहीं और ये अच्छी भी रहती है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा काढ़ा या चाय बनाना। काढ़ा बनाने के लिए मैंने छोटा सा गुड़ का टुकड़ा लिया है, 4 लौंग, 2 इलायची, 4 से 5 तुलसी के पत्ते। मैं तो थोड़ा सा ज्यादा काढ़ा बना रही हूँ इसलिए ज्यादा ले रही हूँ। आप अगर 1 गिलास काढ़ा बनाओ तो उसमें थोड़ा कम, आधा आधा कर लेना इसका। आधी चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच अजवाइन और 2 इंच के बराबर अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने कूट लिया है। और ये 2 गिलास पानी लिए हैं, हम इनको गैस पे चढ़ा लेंगे और गैस ऑन कर देंगे। 2 गिलास पानी लिया है। अब इसमें हम ये जो हमने सामान लिया था, सामग्री ली है, ये इसमें डाल देंगे। गुड़ डाल देंगे, लौंग भी डाल देंगे, इलायची भी डाल देंगे, तुलसी के पत्ते भी डाल देंगे, अदरक भी डाल देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो थोड़े काली मिर्च और अदरक थोड़ी सी कम डाल सकते हो और गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो ताकि बच्चे आसानी से पी लें। इससे बहुत ही जल्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाती है। इस तरह से हम इसमें डाल देंगे और इसको तब तक बॉईल करेंगे हम मीडियम आंच पे जब तक ये 1 गिलास पानी हो जाए। मैंने 2 गिलास पानी लिए है यहाँ पे और 1 गिलास होने तक इसको हम बॉईल होने देंगे। बस इसमें कुछ नहीं करना ज्यादा हमें, और बहुत ही अच्छा काढ़ा बनकर तैयार होगा हमारा। इसको अगर हम 3 बार ले लेते हैं तो हमारी कैसी भी खांसी हो, सूखी बलगम वाली, बहुत अच्छे से ठीक हो जाती है, बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। बच्चों को थोड़ी कम क्वांटिटी में दे देंगे और बड़ों को थोड़ी ज्यादा दे देंगे। बस अब इसको बॉईल होने देंगे हम। गैस की आंच कम कर देंगे, ज्यादा हाई पे नहीं करेंगे, नहीं तो उबल के काढ़ा बाहर आ जाएगा। हमारा काढ़ा बन गया है, 2 गिलास से 1 गिलास हो गया जल के और लगभग 10 से 15 मिनट लगी है इसको धीमी आंच पे। अब हम इसको छान लेंगे, गैस बंद कर देंगे। मैंने गैस बंद कर दिया है, हम इसको छान लेते हैं इस तरह से, चाय वाली छलनी से छान लेंगे। अभी मैं आपको इसके लेने का तरीका भी बताऊंगी। देखिए, मैंने 2 गिलास में छान लिया इसको, आधा आधे गिलास हो गए ये दोनों। बहुत ही अच्छा काढ़ा बन के तैयार हुआ है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसको अगर ज्यादा जुकाम है तो हम दिन में 3 बार ले सकते हैं इस काढ़े को, सुबह खाली पेट चाय की जगह, और दोपहर में खाना खाने के बाद 1 घंटे बाद ले सकते हैं। और इसके पीने के बाद हमें 1 घंटे तक कुछ नहीं खाना है, चाहे हमें सुबह लें चाहे शाम को लें। और शाम को सोते टाइम ले सकते हैं, सोते टाइम बहुत ही असरदार होता है ये काढ़ा। और बच्चों को दे रहे हो तो आप इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर सकते हो, इसमें से आधा ही देना, आधे में से भी आधा ही गिलास देना उनको। और बच्चों को भी कुछ खाने के लिए नहीं देना काढ़ा पीने के बाद, नहीं तो काढ़े का कोई असर नहीं होगा। अगर हम 1 घंटे तक कुछ नहीं खाते हैं तो ये ज्यादा असर करता है। और गरम गरम, इसको ज्यादा गरम गरम भी नहीं पीना, हल्का गुनगुना पीना है। तो दोस्तों, ये लीजिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार।